اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآن مجيد بسم الله الرحمن الرحيم من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سامعین محترم حاضرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بقی ہے نہ رکنے والے آنسوؤں کا یہ سلسلہ جنت البقی جنت المعلیٰ شہداء احد اور وہ مساجد وہ جگہیں جو اہل بیت علیہ السلام سے منسوب اس کو ڈھا دیا گیا گرا دیا گیا بات چل رہی تھی قبور کی تعظیم ادب احترام اور مقدس ہستیوں کی زیارت آج وہ اپنے 21ویں منزل پر داخل ہو گیا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور آئمہ اہل بیت علیہ السلام کی زیارت باعث شرف بھی ہے باعث عزت بھی ہے حکم الہی بھی ہے قرآن کے روح سے حدیث کے روح سے یہ مسنون ہے سنت ہے اور یہاں تک کہ صحابہ تابعین تبع تابعین کے عمل کے اعتبار سے بھی یہ مسنون ہے اور لوگ اس کی طرف متوجہ ہیں اور ان ہستیوں کی بھی زیارت کی جاتی ہے رسول خدا اور اہل بیت علیہ السلام کی زیارات خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص میری زیارت کے لیے مدینہ آئے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا جو زمین کے کسی حصے بھی پر بھی مجھ پر سلام بھیجے گا سلام مجھ تک پہنچتا ہے اور پہنچے گا جو میری قبر پہ آ کے مجھے سلام کرے گا میں خود اس کو سنوں گا اور اس کا جواب دوں گا اللہ اکبر بہار الانوار جلد نمبر 100 فرمایا کہ جو میری وفات کے بعد میری زیارت کرے یا امام حسن مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے رسول خدا نے فرمایا جو میری وفات کے بعد میری زیارت کرے یا تمہارے باپ حضرت علی یا والدہ جناب سید طاہرہ یا امام حسن امام حسین کی زیارت کرے میں خود قیامت کے دن اس کی زیارت کروں گا اور اس کو اس کے گناہوں سے بچاؤں گا اللہ اکبر رسول خدا کی یہ روایت امام حسن مصطفیٰ سے ہے جلد نمبر 100 بہار الانوار رسول خدا اس کی زیارت کریں گے اور اس کے سارے گناہوں کو ختم کر دیں فرمایا امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ ہر امام کا شیعوں کی گردن پر ایک عہد ہے ایک وعدہ ہے ایک حق ہے ہر امام کا حق شیعوں کی گردنوں پہ ہے جو اس وقت پورا ہوتا ہے جب شیعہ اماموں کی زیارت کرتا ہے یعنی بقی میں جو ہمارے 4 امام ہیں ان کی قبروں پر جانا یہ ایک حق تھا امام کا ہماری گردنوں پہ جس کو ہم ادا کرنے جاتے ہیں اور دنیا میں جب انسان کسی کا حق ادا کرتا ہے تو وہ بھی اپنا حق ادا کرتا ہے وہ فرض ادا کرتے ہیں ہم حق ادا کریں اور یہی وجہ ہے کہ فرض اور حق دو چیزیں ہیں
जब तक इंसान फर्ज अदा ना करे हक लेने का मुतालबा नहीं कर सकता। अल्लाह ने भी अपना हक नहीं मांगा जब तक फर्ज अदा नहीं किया, जबकि वो उसे खुद खुदा है, उसके ऊपर किसी ने फर्ज नहीं रखा है, लेकिन उसने रिस्क देना, जमीन आसमान सूरज चांद सितारे इंसान की जिंदगी के हर ऐश व आराम इंसान के लिए बनाए, ये फर्ज है। फिर जाके उसने जो है वो हक मांगा कि मेरी इताअत करो, मुझे खुश रखो, मुझसे मोहब्बत करो, मेरी इबादत करो। तो इमाम अलैहिस्सलाम के हुकूक हमारी गर्दनों पे हैं। जब ज़ियारत के लिए इंसान जाता है तो वो किसी तरह से वो हक अदा करने जाता है, इसलिए कि हमारे आइम्मे मासूमीन अलैहिस्सलाम हमारी मोहब्बत के शौक में हमारी कब्रों की ज़ियारत करे, शौक में मेरी ज़ियारत करे और हमारी इमामत का दिल से तस्दीक करता हो तो हम क़यामत के दिन उसकी शफ़ात करेंगे। अपनी कब्रों की ज़ियारत भी कर रहा हो, हमारी इमामत को मान भी रहा हो और दिल से हमारी इमामत का कायल भी हो, यानी इमाम को इमाम मंसूस मिन अल्लाह जानता हो, जो उनका हक है। इमाम बिला फसल खलीफा है मौलाए कायनात, उनको उनके हक के एतबार से मानना और उनकी कब्रों की ज़ियारत करना ये शियान अली इब्न अबी तालिब के लिए फ़र्ज है, लाजिम है, वाजिब है, ये हक है और हक अदा करना वाजिब होता है। फिर वो क्या करेंगे, कयामत में उसकी शफात करेंगे, क्योंकि उसका अहद किया गया, वादा किया गया कि तुम हमारी ज़ियारत करोगे, हम तुम्हारा हक अदा करेंगे। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिहारुन अनवार में ये जिंद है कि हम तुम्हारी शफात करेंगे, तुम्हें बख्शवा देंगे अगर तुम हमारी कब्रों की ज़ियारत खुलूस नीयत के साथ इमाम वक्त समझ कर, मुझे खुदा की बारगाह में मंसूस मिन अल्लाह समझ कर तुम अगर हमारी ज़ियारत करते हो तो हमारे ऊपर अहद है, हमने अपना अहद अपने ऊपर किया है, हमारी ये जिम्मेदारी कि मैं क़यामत में तुम्हें तनहा न छोड़ूँ, तुम्हारी शफात करूँ और तुम्हें बख्शवाने के लिए आमादा करूँ। फिर उसके बाद इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो हमारी वफात के बाद हमारी कब्रों की ज़ियारत करता है गोया वो हमारी ज़िंदगी में ही हमारी ज़ियारत करता है, यानी जब इंसान इमाम की शहादतों के बाद उनके रोज़े मुक़द्दसा उनके कब्र मुतहर पे जाता है तो ये नहीं सोचता है कि इंसान ज़री पे हम आए हैं, कब्र पे आए हैं, बिल मुशाफ़े हाँ उनसे मुलाकात करते हैं, वो असल में ओरिजिनल उनसे मिलने जाते हैं और इमाम बैठे हों हमारी मजाल है वहाँ के हम जाए वो जाएँ और दूसरी बातों का ख्याल करें, हंसी मजाक करें या दूसरे ख्यालात हों, हमारा शेवा ये है कि हम जरियों पे जाते हैं तो पहले सेल्फी पहले फ़ोटो और पहले सारी चीज़ें, जबकि इमाम बैठे हैं। इमाम कहते हैं मेरे ज़िंदगी में जैसे तुमने मुलाकात की उसी तरह मेरी कब्र की ज़ियारत के लिए आते हो तो उस तरह वो ज़ियारत होती है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर तुम हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का इरादा करोगे तो गोया तुम हज़रत आदम हज़रत नूह और हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के जिस्मों की ज़ियारत कर रहे हो। अल्लाह अकबर, नजफ़ अशरफ जा रहे हो, मौलाए कायनात के साथ जनाब आदम और जनाब नूह की कब्र है और अली इब्न अबी तालिब की ज़री हम सोचते हैं कितनी रौनक पुर रौनक और कितनी खूबसूरत और कितने आला है, जबकि अली के जिस्म की ज़ियारत, वही अली जिनका हाथ यदुल्ला है, वही अली जिनकी आँख ऐनुल्ला है, जिनके हाथ में तलवार आती है तो ला फ़तह इल्ला अली ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार की सनद मिलती है, वही ज़बान की ज़ियारत हो रही है जो नहजुल बलागा बनती है। अगर इंसान के अंदर ये फिक्र हो जाए कि हम इस वक्त अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़री की नहीं असल अली की ज़ियारत कर रहे हैं, अल्लाह अकबर, इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्योंकि
हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के एक तरफ हज़रत आदम हैं और दूसरी तरफ जनाब नूह अलैहिस्सलाम दफन हैं। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कूफे के जानिब एक कब्र है जो गमजदा, वहाँ जाकर चार रकात नमाज पढ़ता है, खुदा उसकी हाजतें पूरी करेगा और उसको खुश करेगा। मुराद यानी नजफ में मौलाए कायनात की जाकर ज़ियारत करना इंसान की नजात के लिए है और खुदा उसकी हाजतें पूरा करेगा, बब्बा मुराद आएगा और हर तरीके से खुश होगा, यहाँ भी खुश, पुल सरात पे खुश, हौज़ कौसर पे खुश, कब्र में खुश और महशर में भी खुशी उसे मुलहक होगी, मिल जाएगी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ फातिमा, जो तुम पर सलावात पढ़ेगा अल्लाहुम्मा सल्ल अला फातिमा व अबीहा व बालिहा व बनीहा, अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आल मुहम्मद, ये किस नंबर की, बाकी के सिलसिले में चल रही है, यूट्यूब में आप देखिए बाकी 20 प्रोग्राम बाकी के सिलसिले में। ऐ फातिमा, जो तुम पर सलावात पढ़ेगा अल्लाह उसके गुनाह माफ कर देगा, माफ कर देगा, और जन्नत में मेरे साथ उसको मिला देगा। अल्लाहु अकबर, रसूल खुदा जिन्दा है, रसूल खुदा के साथ वह मुलाक हो जाएगा जो जनाब सैयदा पे सिर्फ सलावात पढ़ता है, उसके गुनाह माफ हो जाते हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की रवायत है, मेरी कब्र और मिंबर के बीच में जन्नत के बागों में से एक बाग है और जन्नत की नहरों में से एक नहर है, क्योंकि जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर और कब्र के दरमियान वाक़ है। रसूल खुदा ने फरमाया ये जन्नत का टुकड़ा है, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की वहां ज़ियारत मुस्ताहब है, हुजरे रसूल में जनाब सैयदा की ज़ियारत है, बकी में ज़ियारत है, दुनिया के सारे मुसलमान रियाजुल जन्ना जाते हैं, इबादत करते हैं, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की खबर है, कोई बिदअत नहीं कहता कि कब्रस्तान में जो है नमाज नहीं होती, मस्जिद देख लिया और फिर कायनात में कहां कब्र नहीं है, ये तो मुकद्दस मकाम है, ये बिदअत नहीं है, ये हुक्म है, जन्नत है, हूर गिलमान की मंजिलें हैं, कमाल रिफात और बुलंदी है कि इंसान आइमे मासूमीन की कब्र मुकद्दस तक पहुंच जाए। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कल तक आप देखें कि दीगर उलमा और मुज्तहिदीन के फतावे, उनकी रवायतें और अहले सुन्नत के तमाम बड़े बड़े उलमा उनकी किताबें से साबित किया है कि कब्र पर जाना, दुआ मांगना ये सुन्नत है और ये हक है। पांचवें इमाम फरमाते हैं, जो पांचवें इमाम खुद जन्नतुल बकी में दफन है, जो जन्नतुल बकी जाकर इमाम हसन मुस्तफा अलैहिस्सलाम की कब्र की ज़ियारत करेगा उसके कदम पुल सरात पर जमे रहेंगे, वो कट के गिरेगा नहीं, उसके पाँव में लफ्जिश नहीं होगी, खता नहीं होगी, वो पुल सरात पर बड़ी तेजी के साथ गुजर जाएगा, जबकि लोगों के कदम फिसल फिसल कर रहेंगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खुद हर जुमे की रात इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की कब्र की ज़ियारत के लिए आते हैं, सारी दुनिया इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए जाते हैं, इमाम हुसैन कभी शाम, कभी रोज़े रसूल, कभी बकी, इमाम हसन मुज्तबा जनाब सैयदा की कब्र पर, कभी नजफ, सामर्रा, ये सब इमाम हुसैन जाते हैं। कहते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खुद शब जुमा या रवायत है कि हर जुमे की रात या जुमे को
इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जाते हैं, ज़ियारत करते हैं। और रवायत में इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हक़ और मकाम को जानते हुए उनकी कब्र की ज़ियारत करेगा, खुदा उसके नामे आमाल में 1000 हज और उम्रे का जो कबूल हों सवाब लिखेगा और उसके अगले पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे। इमाम जाफर सादिक अल्लाह सबको ज़ियारत इमाम हुसैन के शरफ इनायत फरमा, बार बार इस मुकद्दस मकाम तक पहुँचने की तौफीक इनायत फरमा। अल्लाह जो शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हक को, उनके मकाम को, उनके रुतबे को, उनकी विलायत का कायल और कब्र की ज़ियारत करेगा, खुदा उसके नाम आमाल में 1000 हज और उम्रे जो कबूल हो गए, बाकी सारे हज उम्रा मालूम ही नहीं कि कबूल हुए या नहीं, लेकिन इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए कन्फर्म है कबूल है, सवाब लिखा जाएगा और उसके अगले पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो जिंदगी भर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत न करे जबकि वो कर सकता है, उसके अख्तियार में है, वक्त भी है, हालात भी हैं, पैसे भी हैं, इस्तेआत भी हैं, दूसरे फरेब में नहीं जा सकता था, अगर वो चाहता तो कर सकता था और नहीं किया तो वो नाकिस दीन है, उसका दीन कामिल नहीं है, ईमान मरा हुआ है, उसका ईमान जिंदा नहीं है जो इमाम हुसैन की ज़ियारत न करे। और वो जन्नत में कभी जन्नत में कम दर जा पाएगा, जन्नत में भी जाए ये भी मुमकिन है कि जाए या न जाए, लेकिन अगर जाएगा तो बहुत कम रुतबा उसको जन्नत में दिया जाएगा। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन ज़ियारतों की अहमियत है, ज़ियारत करना चाहिए, ज़ियारत कहीं मना और बिदात नहीं है। खुदा अरफात वालों पर अपनी तजल्ली रोशनी चमकाता है, डालने से पहले कब्र हुसैन के दायरीन पर अपनी तजल्ली डालता है, अपनी रहमत अरफात के मैदान से पहले वो असल में करबला में रौज़े मुकद्दसे हुसैन इब्ने अली पर उनकी रोशनी, खुदा की रोशनी पहुंचती है और उनकी हाजतों को पूरा करता है, ज़ाहिरों के उनके गुनाहों को माफ़ कर देता है अल्लाह तबारक व तआला। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिहार 101 नंबर जिल्द सफ़ा 37 में, यानी इसका मतलब ये है कि जो शख्स हमारी ज़ियारत करे और उसके गुनाह माफ़ हो होंगे, फ़कीर होकर नहीं मरेगा और वो ऐसा है कि जैसे उसने रसूल खुदा की ज़ियारत की हो। वसाइल शिया में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वो गरीब नहीं होगा, फ़कीर नहीं होगा और अल्लाह उसको पसंद करता है, उसे खैर देता है जो इमाम हुसैन की ज़ियारत करता है। तमाम मुकद्दस मकामात, चार इमाम हैं बकी में, जनाब उम्मुल बनीन, जनाब फातिमा बिनत असद, जनाब फातिमा ज़हरा, तफसीलात गुजर चुकी है 20 वीडियो में, एक सिलसिले वार है जन्नतुल मुअल्ला, शुहदाए उहद, बकी और बकी के असरात, लज़ूमात और उसके दस्तूर, उसके करामात, उसके मौजज़ात, उसकी हिदायतें, उसकी रोशनियाँ सब कुछ बयान की जा चुकी। कहा गया कि जो इमाम मूसा कादिम अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करेगा उसके लिए जन्नत है और बगदाद में एक पाक शख्स की कब्र है, यानी इमाम मूसा कादिम जिसे खुदा रहमान ने महफूज जगह पर छुपा के रखा है और एक कब्र तूस में है। हाय मुसीबत, दिल से बार बार आहें निकलती है उसकी गुरबत और मुसीबत पे, इमाम रज़ा खुद फरमाते हैं बिहारुल मवाल जिल नंबर 102। बहुत अजीम चीज है ज़ियारत, बहुत अजीम दौलत है, अजीम सरमाया है ज़ियारत। इसके बाद एक आखिरी हिस्सा रह जाएगा
जिसमें अहले सुन्नत की रवायतें बयान की जाएगी जन्नतुल बकी और ज़ियारतों के सिलसिले में। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के कब्र की ज़ियारत के रवायत में रसूल खुदा ने फरमाया, अन करीब खुरासान की ज़मीन पर एक ऐसा टुकड़ा दफन किया जाएगा जो मोमिन उसकी ज़ियारत के लिए आएगा, खुदा जन्नत उस पर वाजिब कर देगा और जहन्नम उस पर हराम कर देगा, और जहर से शहीद किया जाएगा वो हमारा बेटा। बहरानवार 102 नंबर। तूस के दोनों पहाड़ों के दरमियान एक ज़मीन का टुकड़ा है जो जन्नत से उठा लिया गया है, और जो इसमें आ जाएगा जहन्नम से महफूज रहेगा। पांचवें इमाम मोहम्मद बाकिर इस्लाम, अल्लाह अकबर। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा एक फर्जंद अली रज़ा जुल्म के साथ शहीद किया जाएगा, तूस में हारून के पहलू में दफन होगा, जो उसकी ज़ियारत करेगा गोया रसूल खुदा की ज़ियारत की है। इमाम मूसा कादिम अलैहिस्सलाम बिहार 102 नंबर, जो दूर से आकर मेरी ज़ियारत करेगा मैं क़यामत के दिन 3 जगह उसके पास आऊँगा और उसको सख्त ख़तरों से बचाऊँगा। इमाम ने फरमाया, जब नाम आमाल उसके दाहिने या बाएँ हाथ में दिए जाएंगे उस वक्त मैं उसकी हिफाजत करूंगा, पुलिस सरात पर मैं उसे बचाऊंगा, और अमल जब तौला जाएगा नापा जाएगा उस वक्त मैं उसका ख्याल रखूंगा, उसकी शफात करूंगा, उसके दर्जात बढ़ाऊंगा। ज़ायर की बेइंतहा फजीलत है, चाहे वो बकी की ज़ियारत हो, नजब की ज़ियारत हो, करबला की ज़ियारत हो, मशहद की ज़ियारत हो, सामर्रा की ज़ियारत हो, कहीं भी बगदाद की ज़ियारत हो, ज़ायर के अहम रुतबा है, चूँकि ज़ियारत की अहमियत है। ज़ियारत कब्रों की नहीं होती है, बस असल शख्सियत की, वो मुर्दा नहीं है। ज़ियारत के माने बिल मुशाफ़ा मुलाकात करने के। रवायत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत सब पर मुकद्दम है, सबके जामे है, सबसे ज़्यादा सवाब रखती है। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वसाइल शिया में जिल नंबर 10 में, जो मासूम अकुम की ज़ियारत करे उसके लिए जन्नत वाजिब है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बहरानवार 102 नंबर। ज़िम्न में शाह अब्दुल अज़ीम की भी बातें आई थी, क्योंकि उनकी भी शहादत की तारीख आई। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीम की ज़ियारत जो तेहरान के करीब है करेगा, यह अमल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का सवाब है, इमाम हसन अस्करी ने फरमाया। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स हम मोहम्मद और आले मोहम्मद की कब्रों की ज़ियारत नहीं कर सकता, उसको चाहिए कि वह हमारे नेक भाइयों बाअमल मोमिन की कब्रों की ज़ियारत करे, हमारे जिंदा साले दोस्त नेकुकार मोमिनीन से मुलाकात करे, उसके लिए उसमें हमारी ज़ियारत का सवाब है। फिर ये कोई कहे भाई मोमिन से क्यों मुलाकात करते हैं, हर मस्जिद में लोग मुसाफिया करते हैं, अहले सुन्नत हो शिया की मस्जिदों हों, किसी भी ग्रुप के मस्जिदों हों, ईद के दिन मुलाकात करना क्यों मुलाकात करते हो भाई, ज़ियारत जब कुछ है ही नहीं। जबकि अगर साले नेकुकार मोमिन बाअमल इंसान की अगर कोई ज़ियारत करता तो उसे ज़ियारत आइम मासूमीन का अजर सवाब मिलता है। और यहाँ तक बयान किया गया है कि अपने मुर्दों की कब्रों की ज़ियारत करो, वो तुम्हारी ज़ियारत करने से खुश होते हैं। जब हमें अपने मुर्दों की ज़ियारत करने का अजर सवाब मिलता है, तो जिनके नाम पे ये दीन मजहब शरीयत इस्लाम कानून सब कुछ है, उसका रुतबा उसका दर्जा कितना बुलंद होगा। अपने माँ बाप की कब्रों के पास जाकर पहले उनके लिए दुआए मगफरत करो, उसके बाद अपनी हाजतें तलब करो, खुदा से दुआ मांगो। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ने फरमाया बिहारुल अनवार जिल नंबर 10 में। फिर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम्हारी दुआएं तिलावतें मरने वाले को ऐसे मिलती है जैसे तुम को अपने किसी दोस्त का तोहफा मिल जाए। दोस्त का जब तोहफा मिलता है तो इंसान खुश होता है, इसी तरह तुम्हारे मरने वाले तुम्हारी तिलावत दुआ आमाल के इंतजार में रहते हैं, बड़े खुश होते हैं, उसे तोहफा जानते हैं, और वो इससे खुश हो जाते हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बिहार 102 नंबर जिल्द में, जो कब्रस्तान से गुजरे और ये दुआ पढ़े, अस्सलामु अला अहलिल्ला इलाहा इल्लल्लाह या अहलिल्ला इलाहा इल्लल्लाह
كيف وجدتم قول لا اله الا الله يا لا اله الا الله بحق لا اله الا الله واشرنا في زمرته من قال لا اله الا الله جو یہ دعا پڑھے گا اس کے 50 سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. قبروں پہ جانا, اس پر ہاتھ رکھ کے سورہ انام زلنا پڑھنا, 7 مرتبہ سورہ انام زلنا اگر کوئی پڑھتا ہے تو 1,00,000 فرشتے اس کی قبر پہ بیٹھاتے ہیں اللہ, اس کے ماں باپ کے قبروں پر جو ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں, درجات بلند کرتے ہیں. جب مومنوں کی قبروں کی عظمت ہے تو بقی کی قبر کی عظمت. بہت عظیم, بہت عظیم, اس کی اہمیت انسان نہیں جانتا. خدا ہم سب کو بقی اور آئین میں بقی کی زیارت کی توفیق دے دے, بقی میں عالی شان روضہ تعمیر ہو, نشان قبر باقی ہوں, تمام رکاوٹیں دور ہوں, عزت و کامرانی کے ساتھ زیارت نصیب ہو, ہماری زیارت شوق ملاقات میں ہو, ہماری زیارت یہ تحفہ ہو, ہماری زیارت حق ادا کرنے کے لیے ہو. ہم سب کو عائم معصومین کے مطیع فرما برداروں میں شمار فرما, عزت و کامرانی کی زندگی مرحمت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج على محمد. خدا بند عالم ہم سب کو زیادہ زیادہ علوم آل محمد حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما, معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کو راضی رکھنے کی دولت عطا فرما, ہمارے امام کے دہور میں تعجیل فرما, ہماری یہ چھوٹی کاوشوں کو باعث شرف اور قبولیت کا درجہ عنایت فرما. جن لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے, اس میں کام میں مدد کی ہے اور اس میں بے انتہا محنتیں کی ہیں آپ تک پہنچانے میں, ریکارڈنگ سے لے کر اسے اپلوڈ کرنے میں, اسے بنانے سنوارنے میں, پروردگار ان سب کی حاجتوں کو قبول فرما, ان کے اہل خانہ کے تمام حاجتوں کو پورا فرما, انہیں آفات اور بلاؤں سے محفوظ فرما. جنہوں نے یہ سنا ہے پروردگار ان کو سننے کا ثواب, اور جنہوں نے سن کر اس پر عمل کیا ہے اس کے عمل کرنے کا ثواب, اجر عظیم عنایت فرما. اور امام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو ان کے مطیع فرما برداروں میں شمار فرما, ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, ہمارے زندوں کی حفاظت فرما, یہ مشکلات پریشانیاں دنیا سے دور فرما, اور ہمارے جو عمرہ زیارت اور دیگر چیزوں میں جو رکاوٹیں بنی ہیں ان کو آسان فائدہ فرما, گھروں میں بھی حفاظت میں رہیں, باہر بھی حفاظت میں رہیں, اور ہر طریقے کی عزت و کامرانی کی زندگی مرحمت فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.